क्या आप बिलीव करोगे, एक आदमी ने माजा कोका कोला जैसे जूस ब्रांड्स होने के बावजूद भी काला खट्टा और आम पन्ना जैसे जूस बेच के 200 करोड़ की कंपनी बना दी है। जी गाइस, दरअसल मैं बात करूं पेपर बोट की, जिसे बच्चा बच्चा जानता है। नंबर 1 यूनिक मार्केटिंग स्ट्रेटेजी। इन्होंने चाइल्डहुड मेमोरीज एंड नॉस्टैल्जिया पे मार्केटिंग कैंपेन्स लॉन्च किए, जिससे वो कंज्यूमर्स के इमोशंस के साथ कनेक्ट कर सके, और इन मार्केटिंग कैंपेन्स ने बहुत अच्छा वर्क भी किया। नंबर 2 पैकेजिंग। यूनिक और अलग सा दिखने के लिए इन्होंने पियर शेप्ड फ्लेक्सिबल पाउच में अपनी ड्रिंक्स को मार्केट में लॉन्च की थी, और इससे वो कंज्यूमर्स के साथ अच्छे से कनेक्ट भी कर पाए थे। नंबर 3 इंडियन ट्रेडिशनल इंग्रेडिएंट। इन्होंने आम पन्ना, जलजीरा और कलखट्टा जैसे इंडियन बेवरेजेस को सेल किया, जिससे वो कस्टमर के इमोशंस के साथ कनेक्ट कर सके। दैट्स व्हाई दे आर नॉट इन द बिजनेस ऑफ सेलिंग जूस, दे आर इन द बिजनेस ऑफ सेलिंग मेमोरीज। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब।